हेलो फ्रेंड्स, ओम साई टेक्नोलॉजी इस यूट्यूब चैनल पर मैं दत्ता डेमकर आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये स्प्रे पंप की 12-12 की बैटरी है जिसे अभी सिर्फ 1 साल ही हुआ है। एक कस्टमर उनका स्प्रे पंप लेकर मेरे पास आया और बोला कि ये बैटरी मैंने पिछले साल मेरे स्प्रे पंप में नहीं लगवाई थी। अब ये पंप बैकअप नहीं दे रहा है, सिर्फ एक टंकी स्प्रे करने के बाद ही ये डिस्चार्ज हो रही है। तो दोस्तों, ऐसी बैटरी को आप घर पर ही ठीक कर सकते हो। उसका बहुत ही आसान तरीका मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके लिए ये वीडियो पूरा एंड तक देखें और साथ ही मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर इस बैटरी को मेरे इस 12 वोल्ट बैटरी चार्जर पर 1 से 1.5 घंटा चार्ज किया और उस पर यह बल्ब लगाया। ये बल्ब सिर्फ 5 से 10 मिनट चला और उसके बाद ये बैटरी तुरंत ही डिस्चार्ज हो जाती है। मैं इस बैटरी का वोल्टेज चेक करता हूँ। ये देखो दोस्तों, 8.90 वोल्ट ये बैटरी दिखा रही है। अब मैं ये बल्ब लगाकर वोल्टेज चेक करता हूँ। बल्ब शुरू में तो अच्छा लगता है, बाद में 5-10 मिनट में ये कम हो जाता है। अब बल्ब लगाने के बाद ये बैटरी सिर्फ 5.70 वोल्ट दिखा रही है। दोस्तों, मेरे इस टेक्निक से वही बैटरी ठीक हो सकती है जो 2 से 3 वोल्ट के ऊपर वोल्ट बताए और बैटरी को लिए 3 साल से कम हो, वही बैटरी ठीक हो सकती है। दोस्तों, मैंने ये खाने का सोडा लाया है किराना स्टोर से 10 रुपए का, और ये बैटरी एसिड लाया हूँ बैटरी वालों के पास से 30 रुपए में। दोस्तों, हमें यही बैटरी एसिड लगेगा। इसमें 2 तरह के बॉटल होते हैं, एक सिंपल बैटरी एसिड जो 10 रुपए में मिलती है और एक बैटरी एसिड बॉटल जो 30 रुपए में मिलती है। तो हमें इसमें ये बैटरी वाटर नहीं डालना है, बल्कि ये बैटरी एसिड डालना है। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये बैटरी कवर निकाल लेना है। यहाँ पर एक खाज बना हुआ है जिसमें यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर लगाकर इस तरह से ये कवर निकाल लेना है। उसके बाद ये 6 कैप निकालनी है। दोस्तों, ये बैटरी पूरी तरह से ड्राई हो चुकी है, सूख चुकी है। ये सोडा हम इसमें डालने वाले हैं। उससे बैटरी के अंदर जो पोल होते हैं वो क्लीन हो जाते हैं, उसका कार्बन निकल जाता है, उससे बैटरी अच्छे से काम करना शुरू हो जाती है। दोस्तों, ये खाने का सोडा हमें 1 चम्मच से थोड़ा कम लेना है और इतना ही सोडा हमें इन 6 होल में थोड़ा थोड़ा डाल देना है। इस तरह से कागज की हेल्प से ये सोडा बैटरी में डाल देना है। और उसके बाद इस इंजेक्शन की हेल्प से ये बैटरी एसिड हमें इस बैटरी में डालना है। पूरी बैटरी एसिड से भर देनी है। ये देखो दोस्तों, सोडे से ये बैटरी अंदर से क्लीन होना शुरू हो चुके हैं। ये देखो दोस्तों, कितना सारा एसिड इस बैटरी में बैठ रहा है। हमें पूरी बैटरी एसिड से भर देनी है। दोस्तों, अब हम वोल्टेज चेक करते हैं। 8.90 से 9.90 इतना वोल्ट सोडा और एसिड डालने से हो चुका है। उसके बाद दोस्तों, हमें बैटरी चार्ज लगानी है।
चार्ज होने तक इसके ये कैप नहीं लगाने हैं। 1 घंटा हमें इसे चार्ज करना है। अगर एसिड उबल कर ऊपर आने लगे तो इंजेक्शन से थोड़ा थोड़ा निकाल लेना है। दोस्तों, अब मैं चार्जर के वायर निकालकर वोल्टेज चेक करता हूँ। देखो दोस्तों, 12.90 वोल्ट बता रही है। देखा दोस्तों, कितना ज्यादा पावर इसमें आ चुका है। बल्ब भी कितना पावरफुल लग रहा है। बल्ब लगाने के बाद मैं इसमें वोल्टेज चेक करता हूँ। बल्ब लगाने के बाद ये वोल्टेज बिल्कुल भी कम नहीं हो रहा है। उसके बाद ये कैप लगानी है। बैटरी एसिड को क्लीन कर लेना है और उसके बाद इस प्लेट को फेविक्विक से इस जगह पर चिपका देना है। अब मैंने इस पर ये डबल बल्ब और ये डबल मोटर भी लगाई, तो भी इस बैटरी को कोई फर्क नहीं पड़ा। इस तरह से दोस्तों, आप घर पर ही बैटरी ठीक कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना।